बाबू भैया बहुत सारी मछली फंस गई। ओ नो साले मुझे क्यों गिरा दिया। चल भाई अब चलते हैं, देर हो गई। अरे यार तुम तैरने लगे। आराम आराम से चलना भाई, एकदम आराम से। ओ भाई दूसरा पैर भी तोड़ डाला तूने। नहीं भाई नहीं मैं नहीं कूदूंगा। अरे यार चल रास्ते में कौन खड़ा था ये। तुम चलो अब। अरे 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 पहले ही बोले थे थोड़ा सा नहीं आगे कर लो तुम लोग यार। आजा साले एक पैर पे फाइट करते हैं। साले चीटिंग कर रहा है तू बे। कुत्ते कमीने, तुझको मैं सब्जी लाने को बोली थी, यहाँ बैठा है तू।